नमस्कार दर्शक बंधु आपण माने देखुचंती टुडे ओडिशा न्यूज। सतर्क सूचना जारी कला पाणीपाग विभाग। आगामी 5 दिन जाए लगी रहिबो प्रबल वर्षा घड़घड़ी और बिजुली। ओडिशा को सतर्क आगामी 5 दिन प्रबल वर्षा और घड़घड़ी अनेक जिला को जारी है चेतावनी। राज्यवासी आसी बड़ सतर्क सूचना। आगामी 5 दिन धरी राज्यर विभिन्न जिले में प्रबल वर्षा सह घड़घड़ी और बिजुली मारिबार संभावना रही। पाणीपाग विभाग पक्षरु जारी होईची सतर्क सूचना। बंगोपसागर अंचल में सक्रिय थिबा निम्नचाप प्रभाव में ओडिशा रे वर्षार परिमाण बढ़ी पारे। विशेषकर उपकूल ओडिशा, दक्षिण ओडिशा एवं किछि पश्चिम ओडिशा जिले में प्रबल वर्षा होबार आशंका रही। किछि स्थान में घंटा को 30 ରୁ 40 किलोमीटर बेगरे पवन बही पारे। पाणीपाग विभाग आकलन अनुसार मयूरभंज, केन्दुझर, सुंदरगढ़, अनुगुल, ढेंकानाल, कटक, खोर्धा, पुरी, जगतसिंहपुर, केन्द्रापड़ा, भद्रक, बालेश्वर, गंजाम, गजपति, रायगड़ा, कंधमाल, कोरापुट, नवरंगपुर, मालकानगिरी समेत अनेक जिले में वर्षार प्रभाव अधिक रहीपे। घड़घड़ी और बिजुली मारिबार संभावना थिबारु लोकमानंकु सतर्क रहिबाकु कुहा जायछि। वर्षा समय गछ तले आश्रय न नेबा, खोला स्थान रे न रहिबा एवं विद्युत खुंट निकटकु न जिबा पई परामर्श दिया जायछि। चाषी भाई मानंकु मध्य आवश्यक नथिले वर्षा समय चाष जमिकु न जिबाकु कुहा जायछि। प्रबल वर्षा जोगु किछि अंचल रे जलबंदी परिस्थिति सृष्टि होबा सह छोट नदी और नाळर जलस्तर बढ़ी पारे। सहरांचल रे रास्ता उपरे पानी जमिबा एवं यातायातर समस्या देखादिबार संभावना रही। तेणु अति आवश्यक नथिले घर बाहर को न जिबा पई परामर्श दिया जायछि। सरकारी प्रशासन पक्षरु मध्य समस्त जिला प्रशासन को सजग रखिबाकू कुहा जायछि। जरूरी परिस्थिति देखादेले तुरंत पदक्षेप नवा पई विभिन्न विभाग को निर्देश दिया जायछि। आसंता 5 दिन जाए तातीरु मिलिबनी त्राही। आसंता 24 घंटा पई सारा ओडिशा रे काଳ बैसाखी वर्षा। राज्य में आसंता 5 दिन जाए तातीरु त्राही मिलिबनी। 24 घंटा पई सारा ओडिशा रे काଳ बैसाखी वर्षार चेतावनी रही। मयूरभंज और केन्दुझर जिला को बिजुली घड़घड़ी सह 50 ରୁ 60 किलोमीटर बेगरे पवन झटका बहिबार संभावना रही। एने ऑरेंज वार्निंग जारी करिछि पाणीपाग विभाग। अवशिष्ट 28 जिला को 40 ରୁ 50 झटका पवन बहिबार संभावना को नहीं येलो वार्निंग जारी करिछि पाणीपाग विभाग। आसंता 8 तारिख पर्यंत काଳ बैसाखी वर्षा पई चेतावनी देइछि विभाग। सेपटे राज्य में गरम सह असह्य ताती लगी रहितबा बेले 5 दिन जाए तातीरु ब्रेक लागिबो नाही बोली आकलन करिछि पाणीपाग विभाग। सेपटे केरलम छुईछि दक्षिण पश्चिम मौसुमी बायु। स्वाभाविक समय जून 1 ରୁ 3 दिन विलंबरे देशर मुख्य भूभाग को अग्रसर होछि मौसुमी। मांगालोर, ऊटी, कोडाईकेनाल आदि अंचल देई एबे मौसुमी वायु गति करुछि। एथिसहित समग्र लाक्षाद्वीप द्वीपपुंज, कर्णाटक, तमिलनाडुर किछि अंश समेत दक्षिण पश्चिम और दक्षिण पूर्व अरब सागर अवशिष्ट अंश, पश्चिम केन्द्रीय और पूर्व केन्द्रीय अरब सागर केतेकांश, क्रोमोरिन अंचलर अवशिष्ट अंश, दक्षिण पूर्व बंगोपसागर और दक्षिण पश्चिम पश्चिम केन्द्रीय, पूर्व केन्द्रीय, उत्तर पूर्व बंगोपसागर को मौसुमी अग्रसर होइछि। मौसुमी प्रभाव में केरल, कर्णाटक और तमिलनाडु आसंता 7 दिन प्रबल वर्षा संभावना रही। एथिसह आसंता 5 ରୁ 6 पर्यंत उत्तर पूर्व भारत में भी विभिन्न स्थान में प्रबल वर्षा हो पारे। आसंता 3 दिन मध्य संपूर्ण गोवा समेत महाराष्ट्र, आंध्र, कर्णाटक, तमिलनाडु आदि आउ किछि अंचल को मौसुमी अग्रसर हो पारे बोली आईएमडी पक्षरु कुहा जायछि। तेबे बंगोपसागर पाणीपाग स्थिति देखि जहाँ आकलन करा जाउछि ओडिशा को मौसुमी आगमन आहुरी विलंब हो पारे। एल्निनो प्रभाव में साधारण वर्षा ठारू कम वर्षार संभावना रही। यहाकु नहीं चर्चा जोर धरी। ब्रिक्स सम्मेलन में जोगदेवा अवसर में भारतीय पाणीपाग विभाग महानिर्देशक डॉक्टर मृत्युंजय महापात्र कहते वर्तमान प्रशांत महासागर में तापमात्रा निरपेक्ष अवस्था रही। यह धीरे धीरे दुर्बल अवस्था को आसिबो। जुलाई ରୁ अगस्त मध्य यह मध्यम अवस्था को आसिबो। सेप्टेम्बर शेष आड़ को एल्निनो शक्तिशाली होबार संभावना रही से कहते।